डैम एटा हमर बुर्लार राइट टाइक डैम टा एटा आ सेटा हीराकुद लेफ्ट टाइक अछि सेटा हे गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज मैं जाऊँ फिर गोटे अलग केन जगह गोटे आउ मुझे से जगह तो नहीं जानी बाकी अमन कहन कि फिर जिमा कहन आउ जे कि मोर संगे अच्छा देखी पार्थ आउ इमाने मोर फास्ट ब्लॉग भी थे आउ एवं भी अच्छन बाकी इमाने कहन कि नुआ जगह गोटे जिमा बोलचन आउ से जगह के जाकर आपको देखा आउ आम संगे आते जुड़े आज्ञा मैंने अच्छन देखी पार्थ कि केन्ता लगुचे तो आम जाकर आपको देखा केन जगह कहाँ जी तो आके देख A few moments later. डैम एटा हमर बुर्लार राइट टाइक डैम टा एटा आ सेटा हीराकुद लेफ्ट टाइक अछि सेटा फाइनाली इटा पहुँची गलु वाटरफॉल रास्ता के पहुँची गलु भाई वर्षा हो बहुत वर्षा तो देखी पड़ता छोटू अँ पूरा भिजी गले वर्षा वर्षा थी आउ इे अमन अँ भिजी गले आउ यहाँ गोटा ऊपर के जिम तो इधर से रास्ता है तो ऊपर के जगह आपको देखो केन जगह कण ये आपको देखार चाहूँ देखी पार्थ এটা গোটে वाटरफॉल है बुर्लार तो इन फोटोशूट चली भाई मानकर देखी पार्थ फोटोशूट कर कैमरामैन देखी पार्बे ये आम से जगह के आइलु ना रीति के से छोटू भाई गाधुन मुझे तो नहीं गाधा कहीं ज्वर है लोग बढ़िया लगे ऊपर के आपको देखा लगे ऊपर वीडियो मैंने बढ़िया अच्छे यहाँ छोटू और रीति आउन ऊपर के Later. तो गाइस देखी पार्थ मुझे कि नाम अच्छा यहाँ सब भिजी थे सब सपन निजर घर मन को से गले गोटे छोट बेटा अच्छा देखी पार्थ जदि वीडियो आपको भल लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करवाटा नहीं भूल फिर मिलमा गोटे नेक्स्ट ब्लॉग रे जय मां।